मैंने तो ऐसे ही कह दिया, तुम तो सच समझ बैठे। और हम 2 दिन गायब क्या हुए, तुम ये रिश्ता ख़त्म समझ बैठे। और इतनी जल्दबाजी क्यों, कहीं ऐसा तो नहीं तुम इस मोहब्बत को मजाक समझ बैठे। और हम 2 दिन गायब क्या हुए, तुम ये रिश्ता ख़त्म समझ बैठे। तुम ये रिश्ता ख़त्म समझ बैठे।